इंडिया का ऐसा आइलैंड जहाँ खुद इंडियन गवर्नमेंट की एंट्री बैन है। वहाँ ही अमेरिकन टूरिस्ट इलीगली व्लॉगिंग करने जाता है और फिर उसके साथ जो होता है वो बहुत ही सेटिस्फाइंग होता है। यह आइलैंड अंडमान एंड निकोबार आइलैंड का पार्ट है। नॉर्थ सेंटिनेंटल आइलैंड 2018 में एक अमेरिकन मिशनरी गया था क्रिश्चियनिटी को प्रमोट करने, उन ट्राइब्स के लिए बाइबल एज ए गिफ्ट लेके, पर उन ट्राइब्स ने उस मिशनरी को मार दिया तीर और भाले घुसावी। उसके बाद ये टूरिस्ट 29 मार्च 2025 को वहाँ इलीगली जाता है उन लोगों के लिए डाइट कोक और कोकोनट लेके उस आइलैंड की फिल्म शूट करने के लिए। शायद इसे ट्राइब्स ने देखा नहीं था, लेकिन वहाँ उसे एक मछुआरा देख लेता है और वो लोकल अथॉरिटी को कांटेक्ट करता है। फिर सीआईडी आगे पहले इस बंदे को आइलैंड से रेस्क्यू करती है, बाद में जेल में डालती है और फाइन लगाती है, वो अलग।